Hi guys, this is physiotherapist Danish and I'm a physio guide. Welcome to my YouTube channel. आज की वीडियो में हम बात करेंगे नॉइजी नीज के बारे में, इंक्लूडिंग मी और आप लोग। हम मोस्ट लोगों ने फील किया होगा कि जब हम बैठे हों और हम खड़े हों या हम अपने घुटने को सीधा करें तो अक्सर उसमें से एक क्रैकिंग या क्रेपिटस टाइप ऑफ साउंड प्रोड्यूस होता हमें फील होता है, जिसे हम आम जुबान में कहते हैं कि हमारा कड़ाका निकला है। तो कभी आप लोगों ने सोचा कि क्यों निकलता है और क्या ये नॉर्मल है या एबनॉर्मल है? बीइंग अ फिजिकल थेरेपिस्ट, मेरे फ्रेंड्स, मेरे दोस्त अक्सर मुझे सवाल करते हैं कि यार घुटनों में से बड़ी आवाज़ आती है, तो क्या ये नॉर्मल है या एबनॉर्मल है? सो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा और आज वीडियो हम यही बात करेंगे कि क्या नॉइजी नी नॉर्मल है या एबनॉर्मल है, और आखिर ये जो हमें साउंड सा फील होता है ये आता क्यों है। सो बिफोर वेस्टिंग एनी फर्दर टाइम शुरू करते हैं आज की वीडियो। नॉइजी नीज को समझने के लिए सबसे पहले हमें जानना जरूरी है कि जो नी जॉइंट है, हमारा जो घुटना है, आखिर इसकी एनाटॉमी क्या है और ये बना किस तरह है। अब जो नी जॉइंट है ये डिफरेंट बोन से मिलकर बना है। अब इसमें 4 बोन्स हैं। ऊपर होती है फीमर, नीचे है टिबिया और फेब्यूला, और इन दोनों के ऊपर एक छोटी हड्डी पड़ती है जिसे हम कहते हैं पेटिला। अब जो ये सारी बोन्स हैं, स्पेशली जो फीमर और टिबिया, इनके दरमियान एक डिस्क लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है जिसे हम कहते हैं मेनिस्कस, जिसका काम है कि कुशनिंग प्रोवाइड करता है। अब जो ये सारी बोन्स हैं कि एक कैप्सूल लाइक स्ट्रक्चर के अंदर इनक्लोज होती हैं, और इस कैप्सूल लाइक स्ट्रक्चर के अंदर प्रेजेंट होता है फ्लूइड जिसे हम कहते हैं साइनोवियल फ्लूइड। अब विद पैसेज ऑफ टाइम में मूवमेंट के साथ साथ इस फ्लूइड के अंदर कुछ एयर बबल्स बन जाते हैं। अब मूवमेंट के दौरान या लिगामेंट की मूवमेंट से या मसल की मूवमेंट से या बोन्स की मूवमेंट की वजह से अगर तो ये बबल पॉप आउट होते हैं और ये फट जाते हैं, तो तब जो साउंड प्रोड्यूस होता है उसे हम कहते हैं कि ये क्रेपिटस या पॉपिंग साउंड है, इसको आम जुबान में कहते हैं कि कड़ाका निकल आया। अब बात ये है कि ये नॉर्मल है या एबनॉर्मल है। अब जो ये पॉपिंग है, ये साउंड 2 किस्म हो सकता है, या तो होगा ये फिजियोलॉजिकल या होगा पैथोलॉजिकल। फिजियोलॉजिकल मीन्स कि जैसे मैंने पूरा प्रोसेस बताया कि एयर बबल्स बनेंगे और पॉप आउट होंगे मूवमेंट की वजह से, तो ये प्रोसेस है फिजियोलॉजिकल, जो कि बिल्कुल नॉर्मल है। पैथोलॉजिकल मीन्स कि अब ये जो पॉपिंग साउंड है या ये क्रेपिटस है, ये किसी अंडरलाइन डिजीज की वजह से आपको साउंड प्रोड्यूस होता है, स्पेशली जो एज के साथ साथ डिजेनरेटिव चेंजेस आते हैं। अब नॉर्मल और एबनॉर्मल की बात करें तो जब तक ही तो ये साउंड आपको फील होते हैं और ये पेनलेस हैं और ये आपको मूवमेंट के दौरान या एक्टिविटी के दरमियान किसी किस्म की रिस्ट्रिक्शन आपको नहीं डालते और आप अपना काम इजीली मूव करते हैं और वेट बेरिंग कर रहे हैं, तब तक तो नॉर्मल है। लेकिन जब भी साउंड के साथ आपको पेन फील हो, रिस्ट्रिक्शन आ रही हो और आप अपना काम इजीली ना कर पा रहे हो और वेट बेरिंग ना कर रहे हो नी की वजह से, तो तब हम कहेंगे कि ये एबनॉर्मल है। अगर हम थोड़ा डिटेल में बात करें कि जो ये क्रेपिटस साउंड है या पॉपिंग साउंड है ये एबनॉर्मल कब होगी, तो बेसिकली कुछ डिजीज ऐसी होती है जिसके अंदर साउंड प्रोड्यूस होता है, स्पेशली जो एज के साथ साथ डिजेनरेटिव चेंजेस आती हैं, जिनके अंदर जिन डिजीज हमारे पास ऑस्टियोआर्थराइटिस है, रिमेटॉइड आर्थराइटिस है। अब ये डिफरेंट डिजीज है। इसके अलावा मेनिस्कल टीयर हो रहा है या नी की इंजरी है या क्रोंडोमलेशिया पटेले है। अब इस तरह की जो कुछ डिजीज है जिसकी वजह से ये साउंड प्रोड्यूस होता है। अगर हम बात करें जो ये एबनॉर्मल पॉपिंग है, क्रेपिटस साउंड है, इसके ट्रीटमेंट की, तो इसके लिए बेसिकली 2 ट्रीटमेंट यूज होते हैं। एक है मेडिकेशन एंड सेकंड इज फिजिकल थेरेपी। अब मेडिकेशन यूज होगी स्पेशली पेन किलर, क्योंकि जैसे मैंने पहले कहा कि जब नॉर्मल पॉपिंग होगी या कैपिटल साउंड प्रोड्यूस होगा उसमें पेन आएगी, तो पेन किलर्स होंगे इस पेन को मैनेज करने के लिए। और सेकेंडली फिजिकल थेरेपी। अब अगर स्पेशली अगर बात करें कि जो पॉपिंग साउंड है ये एज की वजह से जो डिजेनरेटिव चेंजेस आ रहे हैं जॉइंट्स में उसकी वजह से आ रही है, तो जो फिजिकल थेरेपी है इसके लिए बेस्ट है। बिकॉज क्योंकि जो डिजेनरेटिव चेंजेस होंगे एज की वजह से उसको आप खत्म नहीं कर सकते, उसको सिर्फ आप स्लो डाउन कर सकते हो। और जो एक्सरसाइजेस हैं ये हेल्पफुल है इस प्रोसेस के लिए, स्लो डाउन के लिए, क्योंकि एक्सरसाइज के साथ एक तो हेल्प मिलेगी जो नी जॉइंट है उसको उसकी स्टेबिलिटी के लिए, सेकेंडली जो वहाँ पे जो सॉफ्ट टिश्यूज है स्पेशली मसल्स वगैरह हैं उसकी स्ट्रेंथिंग में जो एक्सरसाइज है वो काफ़ी हेल्पफुल है। सो गाइज, ये थी मेरी आज की वीडियो जिसके अंदर मैंने बात की नॉइजी नीज के बारे में। हमने देखा कि नॉइजी नीज है क्या और ये साउंड प्रोड्यूस क्यों होता है और ये नॉर्मल है या एबनॉर्मल है। आई होप कि मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो। अगर आप टॉपिक के बारे में मजीद पढ़ना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। मजीद वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फिर हाजिर होंगे एक नई वीडियो के साथ, एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक यू।